ये स्टॉर्म चल रहा है काफ़ी ज़्यादा। अगर तुम कनाडा आना चाहते हो, अपनी फटवाना चाहते हो, तो तुम बिल्कुल आ सकते हो। तो लिटरली सड़क का नहीं पता चल रहा, पर थैंक गॉड कि मेरे से पहले कोई चला हुआ था। गाइस ये देखो तुम, इससे सबकी गाड़ियाँ यहाँ पे जमी पड़ी है। अगर इतना ही डेयरिंग हो तो स्टडी पे आना। तो हेलो गाइस, कैसे हो आप? ये देखो पेज दिखाता हूँ। तो अभी जैसे तुम्हें पीछे अगर दिखाऊं तो ये स्टॉर्म चल रहा है काफ़ी ज़्यादा। मैं तुम्हें इसकी क्लिप दिखाता हूँ। स्टॉर्म चल रहा है यहाँ पे। एंड अगर तुम कनाडा आना चाहते हो, अपनी फटवाना चाहते हो, तो तुम बिल्कुल आ सकते हो। और अगर लेवल तुम्हारा फटवाने का ज़्यादा है, तुम विंटर्स में आना। यहाँ पे बिल्कुल मेरे को लिटरली सड़क का नहीं पता चल रहा, पर थैंक गॉड कि मेरे से पहले कोई चला हुआ था, तो मेरे को वे का पता है। मैं उसके पैरों के निशान पे चल रहा हूँ। लगी पड़ी है, गाड़ियाँ रुकी हुई हैं, ये देखो रुक चुकी हैं यहाँ पे, क्योंकि हिल नहीं पा रही हैं या फ्रीज हो जाती हैं, या इतनी गर्म ही नहीं, स्टार्ट ही नहीं हो पाती एक्चुअली। तो ये कुछ ऐसा है। अगर मैं तुम्हें दिखाऊं हर जगह वाइट वाइट, मैं तुम्हें अगर रास्ता दिखाऊं तो रास्ता बिल्कुल वाइट है ब्रो। और मेरी कैमरे की स्क्रीन पे यहाँ पे इस टाइम स्नो इतनी पड़ रही है। मेरा हाथ देखो, अगर मैं हाथ दिखाऊं, एक पे तो ग्लव डाला हुआ, एक पे बिल्कुल डाला नहीं हुआ ग्लव। और बस ऐसा ही है कनाडा। और अगर इतना ही डेयरिंग हो तो स्टडी पे आना। उस पर ज़्यादा अच्छा। तो अगर मैं फेस दिखाऊं, तो मैं सोच रहा था कुछ इस पे वीडियो बनाते हैं। तो चैलेंज वाला वीडियो तो अभी तो नहीं बना सकता, लगी पड़ी है। बाकी कुछ नया लेके आऊँगा। अभी थोड़ा सा गैप इसलिए था, थोड़ा सा स्टडी का मैटर था, इसलिए गैप डालना पड़ा मेरे को। बट गाइस ये देखो तुम, इससे सबकी गाड़ियाँ यहाँ पे जमी पड़ी है। सब कुछ जमा पड़ा है, रुका पड़ा है। हैवी स्टॉर्म का मतलब वो था, काफ़ी तेज़ हवाएं इससे पहले गुजरी हैं, अब थोड़ी सी और आ गई हैं। बसेस रूट सारे जाम हो जाते हैं, लाइक पोस्ट होने जाती हैं, चलती नहीं है बसेस यहाँ पे। तो तब तक, अभी तक तो यही, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक बाय बाय।